पानी पी के तो निकालना है। पानी 1.5-2 लीटर तक, कम से कम 1.5 लीटर पानी पीना है। हल्का गुनगुना पानी गर्म करके तो उसमें नमक डाल के पीते हैं और निकालते हैं। उससे पानी पी के निकालेंगे तो छाती में जमा हुआ बलगम, खांसी जैसे रोग होंगे नहीं। पानी जब निकलेगा बाहर तो छाती के फटे साफ हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद दूसरी क्रिया है, बस से धोते कपड़ा होता है, 5 मीटर कपड़ा धोते के लिए उसको अंदर निकलते हैं और निकालते हैं। ऐसे दमे का मरीज जो है वो 2-3 बार बस से धोते करने से ठीक होता है। और जब हम ये धोती और नेति 2 क्रियाएं करते हैं, कोई ऐसी ताकत नहीं कि किसी का सांस रुक जाए या दमे का मरीज या सांस घुटना लग जाए, कुछ एनर्जी की जरूरत पड़ेगी नहीं, कभी जिंदगी में पड़ेगी नहीं, श्वास का रोग होगा नहीं। तो अभी मैं आपको एक 2 क्रियाएं करके दिखाऊंगा। नेति की जल नेति और दूसरा करके दिखाऊंगा दूध नेति। क्योंकि घी नीति के लिए होते धूप की जरूरत है, धूप में की जाती है घी नीति, तो उस टाइम नहीं है। तो जल नीति और दूध नीति करके दिखाऊंगा और उसके बाद बस से धोती 5 मिनट कपड़े के अंदर निकलना है और निकालना है। वो 2 क्रिया आप करके दिखाऊंगा, तो आप थोड़ा ध्यान से देखें और बात को समझें और सीखने की कोशिश करें, ताकि आपको बिल्कुल निरोगी काया, हमने एक शब्द बनाया है, योग करें निरोगी काया, उसके लिए ये क्रियाएं हैं। बहुत अच्छी बात उन्होंने बताया कि अगर स्वस्थ रहना चाहते हैं तो योग तो करना ही पड़ेगा। इसमें योग करते हैं तो ना इसमें कोई टका पैसा नहीं लगता है, ना कोई साइड इफेक्ट होता है, ना कोई धन की बर्बादी होती है। और एलोपैथिक के माध्यम से अगर आप ट्रीटमेंट करते हैं तो ऐसा कोई गोली नहीं है जिसका कोई साइड इफेक्ट ना हो। तो